50 रुपये रेट सेल कर रहे हैं। फाइनल रेट जो है हम भी उसी का इंतज़ार कर रहे हैं कि फ़ाइनल रेट जो है वो क्या चलेगा, लेकिन अभी तक जो है वो 350 रुपये के। तो भाई साहब आप अपने ज़ुबानी बता दें कि मार्केट के क्या पोजीशन है, क्या सूरत हाल रहेगा। आज माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी लेस चली है, हर गाड़ी वाले को जितनी लेस चली है उतनी लेस पे इन्होंने मार्केट में माल बेच लिया है। सही 350 रुपये में 45-47 रुपये में लोडिंग की है। अच्छा। और जितना माल है सारा इन्होंने यहाँ पे 50 रुपये में बेच रहे हैं। 50 में भी कस्टमर नहीं है, चेक करें कस्टमर मिल रही है जी, और डाउन होगी मार्केट अभी देखना आप। तो मगर